So, sir, firstly, welcome to IWM Buzz. Big congratulations for this new song, for this new album. So, how was your first experience recording a music album and shooting, and presenting yourself in a music video album? Well, it was an experience. It's a new experience for me. But it's something that I always wanted to do. Yes. Not make a video of my song, but basically to make a different genre of music apart from the film, because I've been doing films all my Yes. life. I'm still doing music for films, even if there's a lockdown going on. But there was this urge in me to make a different kind of music, which I know I have it in me, but I haven't still shared with my listeners and my fans who have been praising the music for so many years and following my music. So this was a good time, I thought, to make a single song and get into being an independent artist as a composer, singer, writer. And I didn't know it was going to be so enjoyable. I've enjoyed it so much because, first of all, I've never worked in a condition where it was unrestricted. There was no director to tell me what the situation is. And I enjoyed that freedom of expression in my music, which is obviously restricted because you're working in a film, you're working for a film situation in a song. So it was a different experience. For me, and something that I completely enjoyed. And of course, the shooting part of it was also a very learning experience for me. I shot the song for the first time as an independent artist, and I took a very young team along with me. It is directed by Ali Haji, edited by Khush, and there are some wonderful assistants involved in this, Dhwani, Hiral, and Palvi, and all of them are very young, and all are in mostly in their teens and very hardworking. And I enjoyed the whole process of shooting and their enthusiasm, and trying to make me act. And I said I want to be just natural, don't make me act and something. And that's how the video has been done. And it has not only been a learning experience, but has also been something encouraging for me to venture into this even deeper. And I'm looking forward to my new song now, the other song that I'm going to make. And I've promised my fans that I'll make one song every month and release it. It's going to be very tough because I got a lot of film work also to do in this lockdown, but I'm going to try. I'm going to try because it's something that has made me happy, and I feel deeply connected to it because it's my baby, it's my creation. It's not that the film music is not my creation. I love that too, and I've been very dedicatedly working on the music that I've been doing all these years. But yes, this is a new taste of life for me, I would say that. Yeah, so Okay, that kind of. so when you have shot the whole एल्बम, so जब आपने एल्बम देखा फर्स्ट टाइम, तो व्हाट वाज योर रिएक्शन? कितना अच्छा लगा आपने आपको स्क्रीन पे देखकर, आपने आप अपने एक्टिंग को देखकर, व्हाट वाज योर फर्स्ट रिएक्शन? देखिए, मैं टीवी के तो बहुत शो कर तो चुका हूँ, टीवी में तो देख चुका हूँ अपने आप को, मगर ये सॉन्ग को देखने में मजा इसलिए आया कि क्योंकि मैं इसके एडिटिंग में मैं भी बहुत, मेरे म्यूजिक रूम में ही एडिटर्स और मैं बैठे थे, हमने हमारे म्यूजिक रूम में किया. तो वो प्रोसेस ऑफ पुटिंग सॉन्ग टुगेदर, एंड ये शॉट नहीं है, इसकी जगह इसको ऑप्शन देखते हैं, वो करने में बड़ा मजा आया मुझे. एंड इट वॉज अ लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी. एंड आई हैव लर्नड अ लॉट इन दिस. बोलते हैं ना, जब आप पहला कदम किसी और डायरेक्शन में रखते हैं तो पहला कदम सीखने का होता है. तो मैंने काफी चीजें सीखी, एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू नाउ गेटिंग बेटर इन माई सेकेंड वीडियो विच विल बी शॉर्ट ऑल्सो. तो और मुझे ओवरऑल एक्सपीरियंस जो था वो बहुत एक मजे का एक्सपीरियंस रहा मेरे लिए. इट वॉज नॉट टायरिंग और इट वॉज नॉट थिंग, मगर एक बहुत अच्छे एटमोसफेयर में बहुत मजे मजे में काम करने का मजा आया. और मुझे रिकॉर्डिंग में और गाने में भी बहुत मजा आया क्योंकि मेरे स्टूडियो में ही गाना रिकॉर्ड हुआ है. मैंने ही इसको प्रोग्राम किया है, इसका जो म्यूजिक का लेआउट है वो पूरा मैंने बनाया है. तो मेरा सोच भी ऐसी थी कि बहुत एक ऐसा गाना होना चाहिए जो
आदमी साथ में गा सके, सुने तो मजा आना चाहिए, एक गुड फील, गुड हियरिंग फील सॉन्ग बनाना चाहिए, नहीं कि एक डेस्परेट सॉन्ग एक हिट करने के लिए. हिट क्या होता है? हिट तो वो होता है जो आपको पसंद आ जाए. तो मैंने उसी डायरेक्शन में काम किया है कि लोग अच्छे से सुन के मजा ले और एक अच्छी सी फीलिंग आ जाए, बस इतना भी हो जाए तो बहुत है मेरे हिसाब से. तो सर जैसे कि आपने बोला कि नो लोग अच्छी तरह बैठ के सुने, सो नाउअडेज क्या है कि बहुत सारे बैक टू बैक म्यूजिक एल्बम्स आ रहे हैं, कई सारे सॉन्ग्स ऐसे हैं कि जो मिलियंस टू मिलियंस हिट्स भी करे, पर वो लोगों के दिलों में इतने दिन तक या इतने देर तक वो रहता नहीं है. नो दैट फीलिंग इज नॉट दैट, इट्स टेम्पररी. सो डू यू मिस कि जो पहले के गाने रहते थे वो अब जो उसका जेस्टर था वो अब मिसिंग है? देखिए गाना जिस सुर अच्छे हो, बहुत अच्छा लिखा हुआ हो, तो वो ठहरता ही है. अगर yes. उसमें ठहराव नहीं है तो मतलब उस पर कुछ थोड़ी सी खामी रह गई है. yes. ये सिंपल प्रिंसिपल है. पंचमदा के बाद कहते हैं कि इतने सालों में जो पंचमदा ने आर डी बर्मन जी ने जो म्यूजिक बनाया था वो एक कल्ट सेक्शन में चला गया है हमारे यहाँ. ये जो म्यूजिक है ये वो जनरेशन भी सुन रही है जो उस पर पैदा भी नहीं हुई. उसके बाद जतिन ललित का जो म्यूजिक है रिसेंट डेकेड्स में पंचमदा के बाद, वो हमारा ही म्यूजिक है जो कल्ट म्यूजिक सेक्शन में गया है, जिसको वो बच्चे भी सुन रहे हैं और लाइक कर रहे हैं जो पैदा नहीं हुए. फैला नशा अभी भी आगे के बच्चे सुनते हैं, बहुत तारीफ करते हैं. हाँ, कुछ कुछ होता है अभी भी सुनते हैं, दिलवाले अभी भी सुनते हैं, जो जीता वही सिकंदर अभी तक सुनते हैं. तो दो दैट म्यूजिक हैज ट्रांजिटेड इनटू अ the cult section of Indian film industry's music. So that is something which is lacking. Yes. And because that music जो किया हुआ था वो ऐसा music था कि पूरी पूरी album जो थी आपके दिल को लगती थी, आपको हर गाना उस picture का पसंद आता था. वो जो trend है वो खत्म हो रहा है. Music अच्छा आ जाने से एक बात पक्की हो जाती है कि वो ठहरता है. उसकी ठहरने की जो क्षमता है वही उसकी सच्चाई है. ओके सो हमने ये भी देखा है कि जैसे कि आपने बोला कि पहला नशा कुछ कुछ होता है कि बहुत सारे नए पुराने गाने के नए रिमिक्स आ रहे हैं. नो अब तो रिमिक्स पे ही हम खेल रहे हैं, रिमिक्स के भी रिमिक्स आते हुए हम देख रहे हैं. सो डू यू फील कि बॉलीवुड नीड न्यू सॉन्ग्स, न्यू जेस्टर, न्यू फीलिंग ऑफ सॉन्ग्स? रिमिक्स के हिसाब से आप कह रहे हैं? या लाइक ओरिजिनल, वी कांट सी नाउ ओरिजिनल, जो ओरिजिनल सॉन्ग्स होते थे अब हम सिर्फ रिमिक्स के ही बेसिस पे सॉन्ग्स देख रहे हैं. देखिए इसमें क्या है कि प्रोड्यूसर और म्यूजिक कंपनी जो थी, इनको ये तो पता होता है कि भाई म्यूजिक हिट होना बहुत जरूरी है फिल्म के लिए. तो वो इजी रास्ता ढूंढते हैं कि यार वो गाना तो बहुत अच्छा था, वो एक दो तीन चार पांच माधुरी ने बड़ा अच्छा डाल के, तो उसी को रिमिक कर लो यार, वही जल्दी चल जाएगा. तो ये मुझे तो ये सोच ठीक नहीं लगती. मगर और रिमिक्स बड़ा मुश्किल काम है, आसान काम नहीं है. उसको आप रिमिक्स जो भी करते हैं उसको आप ज्यादा करके अच्छे के बदले आप खराब कर देते हैं. आप उसको अच्छा नहीं करते, साउंड खराब होता है और बहुत चीपली रिकॉर्डेड होता है ज्यादा करके. तो इट्स अ वेरी सैड सिचुएशन दैट इज हैपनिंग आई फील, कि आप गाना रिमिक्स करा के फिल्म में इसलिए डाल देते हैं क्योंकि वो आपको लगता है कि ये हिट है तो अभी भी हिट हो जाएगा, शॉर्टकट है हमारे लिए. यार कौन झंझट है, ओरिजिनल गाना बनाए बन भी नहीं रहा है, मुसीबत की है. मगर वो एक आप एक पिक्चर बना रहे हैं, एक नई चीज बना रहे हैं आप, तो म्यूजिक भी आप ऐसा कराइए और म्यूजिक कंपोजर को छोड़िए अच्छा करने के लिए, मौका तो दीजिए उसको. आप उस पर ये लाद देते हैं कि सिंगर आपकी चॉइस का होगा, गाना जो हुआ वो ऐसा होना चाहिए, गाने को थोड़ा ऊपर कर दो नीचे कर दो, ये तो आपकी जगह नहीं है. ये तो आपको तो ट्रस्ट रखना चाहिए अपने कंपोजर पे. तो जब तक आप वो फ्रीडम नहीं देंगे, म्यूजिक कंपोजर अच्छा होने के बावजूद बना नहीं पाएगा और वो नहीं बना पाएगा. और आप रीमिक्स पे इतना ध्यान देते तो रीमिक्स भी चल नहीं गए. न्यू रीमिक्स इसलिए कर रहे हैं, वो इनसिक्योरिटी की वजह से कर रहे हैं कि हमारी पिक्चर चल जाए यार, किसी हिसाब से म्यूजिक अच्छा बन जाए. ऐसे तो नहीं होता. आप देखिए बड़े बड़े जो डायरेक्टर हैं, आप करण जौहर को ले लीजिए, अभी तक कितना अच्छा म्यूजिक उनका आता है. कोई भी पिक्चर हो ऐसा लगता है प्यार से किया हुआ हो, ध्यान से किया हुआ हो, और म्यूजिक डायरेक्टर को बहुत लिबर्टी दी हुई अच्छा काम करने के, अच्छा लिरिक्स लिखा हुआ हो. आदित्य चोपड़ा के खुद की फिल्म का म्यूजिक बड़ा अच्छा आता है. तो ये सब तो डायरेक्टर के पैशन पे है. संजय बंसाली कितना अच्छा म्यूजिक करते हैं अपने म्यूजिक कंपोजर्स के साथ. तो
मुझे लगता है कि वो पैशन होना और ऑडियंस को नई चीज देना, ये डायरेक्टर को सोचना बहुत एक इम्पोर्टेंट चीज है, क्योंकि अच्छा लगता है एक नई चीज सुनो अच्छा, या फिर वही बिन तेरे सुन लो आप एक और रिमिक्स हो गया, तो उतना मजा थोड़ी आएगा जो एक नई चीज में आ सकता है और आना चाहिए जी। So finally, any message for the audience who are eagerly waiting for the song and out also? So कितना excitement और बढ़ गया है, और फैंस के लिए एक मैसेज? बस देखिए, मैंने तो एक कदम उठाया है, मैं जरूर चाहूंगा कि जो मेरा म्यूजिक सुनने वाले हैं, जो मेरे चाहने वाले हैं, जो जिन्होंने इतने साल म्यूजिक सुना है, वो मेरे चैनल में जाके ये गाना सुने, चैनल में सब्सक्राइब कर दें, और चैनल में मेरे वीडियोस मैं जो डालता हूँ वो देखें, जो मैं गानों की कहानियाँ बोलता हूँ वो सुने, और मेरी जिंदगी का हिस्सा बन जाए ज्वाइन होके, और मैं अपना नेक्स्ट गाना भी इसमें डालूंगा। मैं चाहूंगा कि वो कमेंट करें, वो ये भी बताएं कि वो किस टाइप का गाना सुनना चाहते हैं, अपना सजेशन मुझे दें, ताकि मेरे सब वो दिमाग में रहे, और फिर मैं वो उनकी बातें और अपने बातें मिला के हम लोग साथ में आगे बढ़ें, और उनके साथ मैं खुद कम्युनिकेट करूंगा। तो मैं चाहूंगा वो जरूर मेरा जो ऑफिशियल चैनल है ललित पंडित ऑफिशियल यूट्यूब में, उसमें वो जरूर आ जाएं और वहां से कम्युनिकेट करें कि उनको गाना कैसे लगा। सबसे पहली बात तो वो गाना कैसा लगा पहला वाला मेरा, उससे मुझे बताएं कि कैसा उनको लग रहा है, क्या मिसिंग लग रहा है, अगर कुछ मिसिंग लग रहा है तो, और मुझे आइडियाज दें किस डायरेक्शन में बनाऊं, और क्योंकि ये तो उनके और मेरे बीच में और आपके और मेरे बीच में कि हम आगे क्या करें, तो ये मैं चाहूंगा जरूर। थैंक यू सर फॉर गिविंग अ प्रीशियस टाइम एंड ऑल द बेस्ट फॉर द न्यू जर्नी। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट।